माशाल्लाह कितना प्यारा मतलब है माहौल है, घास वगैरह है और ये भी व्यू। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो, खैरियत है? उम्मीद रखते हैं जैसे हम ठीक हैं आप भी ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, अल्लाह ताला की रहमतें होंगी। और आज 20वां रमज़ान मुबारक है, आज 20वां रोज़ा चले जाएगा और इत्तिकाफ़ पर बैठ जाएंगे। ठीक है जी, तो अल्लाह ताला खैर करेगा। ये आज फुल बच्चा पार्टी हो रही है जी, आज बच्चों के साथ हम व्लॉग बना रहे हैं। ये देख सकते हैं जी, नन्ना शैतान भी हमारे साथ है। होले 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 तू ढासी, आराम नाल आराम नाल आराम नाल आराम नाल, चलो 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 आराम नाल आराम नाल। अच्छा जी, ये देखें कि माँ आपको दिखाते हैं, ये देख सकते हैं आप, बहुत ही ज़बरदस्त। ओए किधे वे पाओ यार अग्गा गाँव हैं। तो और दोस्तों क्या हाल चाल है? ठीक हो? रमज़ान किस तरह गुजरा है? माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त गुजरा होगा। ओए तो बोंग चीज़ हूँ तू कि टपसी नन्ना शैतान कि टपसी जी, इसनू तो जी वीवर्स हुण टपाना पोसी और इतना गया। ओए नहीं नहीं नहीं, सबर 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 आराम नाल आजा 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 आजा। ये देखें जी, इसको मैंने पार करा दिया है। ये वाली जगह, ये बहुत मुश्किल सी जगह। उड़े हूँ देख कितनी गंदियाँ हरकतें करें ना पे यार। ठीक है, आ जाएं। ये देख सकते हैं देहात का माहौल है माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा तू सारे व्यूअर ना लाइक सब्सक्राइब करो, चलो ठीक है हैं। तुम आख रहे नहीं नहीं घंटे नहीं, लाइक सब्सक्राइब करो। अच्छा व्यूअर्स देख सकते हैं कि बच्चे भी कह रहे हैं कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें गज बज कर, और अगर अंगूठा काम नहीं करता तो पैर वाले अंगूठे से सब्सक्राइब कर दें जल्दी जल्दी। ठीक हो गया। ये देख सकते हैं जी, आज फुल इंजॉयमेंट हो रही है बच्चों के साथ। ये देखें माशाल्लाह, ये गाड़ी खड़ी है। ठीक हो गया जी। और दूसरी बात यह है कि ड्राइव करते वक्त मोटरसाइकिल पे न करना है, पीछे तंग करें न यारे और ड्राइव करते वक्त मोटरसाइकिल पर हेलमेट ज़रूरी है, क्योंकि ये गंदी गांगी जो है ना, मेरे भी आंख में चली गई थी और इसने बहुत तंग किया है मुझे। ठीक हो गया। ये देखें अच्छा क्यों लड़ाई करें ना भाई, क्यों कैसे देवा? अच्छा बैल दे सा और दिया। ठीक है, तो ये देखें जी माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त व्यू हो गया जी यहाँ हमारे इलाके का। तो जिस भाई को पसंद आया वो कमेंट में ज़रूर बताना, देहात किस किस को पसंद है। ठीक हो गया जी। ये देखें आगे भी माशाल्लाह नन्हे मुन्ने बच्चे खड़े हैं और देखें और ये छलांगे लगा रहे हैं, और ये भी शैतान जा रहे हैं तीनों। और बच्चों को देख कर ना बहुत खुश होते हैं। ठीक हो गया। ये देखें माशाल्लाह खुला माहौल है। ओए दी मोटरसाइकिल लियो आराम नाल खलोती खलोती। ये देखें जी माशाल्लाह बहुत ही जबर। देख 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 देखा ही ना बात, गंदा काम करे ना पे बात व्यूअर्स। ये नन्ना शैतान मैं इसको इसीलिए कहता हूँ कि ये नन्ना शैतान है। ये देखें जी माशाल्लाह जी, ओ गंदे काम करे ना पाओ ना बात। चल चल मोटरसाइकिल दोस्तों ये देख सकते हैं इनकी कितनी गंदी शैतानियाँ हैं। ठीक है, ये फिर जा रहा है। ये देखें यार फुरकान कोई शय लग वैसी है नकार फुरकान। तो आज बहुत मज़ा आ रहा है बच्चा पार्टी, बच्चों से व्लॉग बनाते। ठीक है, ये देखें जी ठीक हो गया जी माशाल्लाह। हाँ होले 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 आराम नाल बात ध्राक न मारे, कंडे पे नहीं, कंडे नहीं ना मेरे पुत्र, कंडे नहीं। और ये एक तो कोई बात भी नहीं मानता हमारी। ठीक हो गया दोस्तों। ये देखें फिर से वही हरकतें नकार ना मैं मरसाई। ये कैसे ना आपकी देखो रखे ना, और हाथ ही दिखा। ओ यार ये जुल्म नकार रेहान अल्लाह मरे सी नकार रोज़ इसनू ईद गुजारों अपनी। ठीक है, इसनू भी अपने मज़े ना ईद गुजारों। तो व्यूअर्स ये देख सकते हैं रिक्शा जो मुहताज आदमी चलाते हैं, अल्लाह ताला मुहताजी से पनाह दे। आराम लाल दे। वालेकुम सलाम, खैरियत है जी? न करो
ये देखें जी, ये कह रहा है कि बहुत ही मुश्किल है, अज़ाब है। और इसकी एक टांग नकली भी है, ठीक हो गया क्योंकि इसका एक्सीडेंट हुआ था मोटरसाइकिल बाइक के साथ। तो ये है दोस्तों सरसों, ये देखें, ये है सरसों। नहीं नहीं नहीं, हुण वेना घर, हुण वेना जो एक साडा नन्ना जिहा होर ही बच्चा है माशाल्लाह, वो भी तंग पे करे उसी घर वाला नूं, और घर वाले गुस्सा हो सन कि किधे गए चारे दे चारे। और ये मेरे माशाल्लाह बच्चा फैमिली है, ये तीनों मेरे बच्चे हैं, और एक भी छोटा सा है 4 माह का। और अल्लाह ताला हर किसी को दे, जो बे औलाद है उनको औलाद अल्लाह ताला नसीब करे और दे, ठीक हो गया। ये देखें इसकी शैतानियाँ, ये देखें जी। अच्छा ठीक है, अच्छा इन्हें एंड करो दे, अच्छा एंड करो देना कितनी, नहीं नहीं उडू नहीं ना, अपने सीधे राह पास हुए ना, क्योंकि दोस्तों अफ्तारी का टाइम होने वाला है। और जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ओ यार जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी कर दें, और घंटी के निशान को दबाना मत भूलना। और इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।